السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب، يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم. آمنت بالله، صدق الله العظيم. معزز و مکرم صدر اجلاس علی جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب، صدر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین، اور معزز و مکرم مشائخ و علماء کرام، معزز قائدین، بزرگان ملت، نوجوان ساتھیو، آج کا یہ اہم ترین اجلاس ہندوستان کی 75ویں 75th یوم آزادی کی مناسبت سے اسی جشن کے ضمن میں رکھا گیا ہے. یہ ایک اہم ترین موقع خصوصیت کے ساتھ ہم مسلمانوں کے لیے ایک سنہری موقع فراہم کیا گیا ہے جشن آزادی کے لیے، کے اہتمام کے لیے. اگست، ماہ اگست کو مکمل طور پر اس کے لیے مخصوص کر مرکزی حکومت کی جانب سے بھی یہ اعلان کہ ہر گھر پر ترنگا لہرایا جائے اور جشن آزادی کا اہتمام ہو. یقینی طور پر جشن آزادی کے نام کے ساتھ ہی ہندوستان کی آزادی کا جب تصور کسی کے ذہن میں آتا ہے تو یہ آزادی کا لفظ ہی اس بات کو بتاتا ہے کہ آزادی ملی تو کس سے آزادی ملی؟ غلامی سے آزادی ملی، ناانصافی سے آزادی ملی، ظلم و تشدد سے آزادی ملی، حق تلفی سے آزادی ملی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے آزادی کو ایک انعام قرار دیا ہے. چنانچہ قرآن کریم کی جس آیت کریمہ کی تلاوت کا شرف میں نے حاصل کیا ہے، اللہ جل مجدہ نے قوم بنی اسرائیل کا تذکرہ اس کے اندر فرمایا، ان سے مخاطب فرما کر، کیونکہ وہ فرعون اور قبطیوں اور فرعونیوں کے ظلم و استبداد کا شکار تھے. فرعونی اور قبطی لوگ، بنی اسرائیلی جو نبیوں اور پیغمبروں کی اولاد ہیں، ان پر برسوں سے ظلم و تشدد ڈھا رہے تھے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کے ذریعے سے فرعون سے اور فرعونیوں سے انہیں نجات عطا فرمائی. قرآن کریم میں رب تبارک و تعالیٰ نے اسی مضمون کو بیان فرمایا، اور اس وقت کو یاد کرو جب کہ ہم نے تمہیں نجات دی. وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ، فرعونیوں سے تمہیں نجات دی، يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ، وہ تمہیں سخت ترین عذاب میں مبتلا کر رکھے تھے، يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ، تمہارے نرینہ بچوں کو، مرد بچوں کو ذبح کرتے، تمہاری عورتوں کو زندہ رکھتے تھے. حضرات گرامی، تفصیلا واقعات قرآن کریم میں بیان کیے گئے ہیں فرعونیوں کے ظلم و تشدد کے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہندوستانیوں کو بھی اس نعمت سے سرفراز فرمایا ہے. آپ گھنٹوں سے ماشاءاللہ حب الوطنی کا مظاہرہ کرتے ہوئے بیانات کو آپ سماعت فرما رہے ہیں، جو بڑی ہی شرح و بسط کے ساتھ، تفصیل کے ساتھ میں آپ کے سامنے رکھے جا چکے ہیں، اور مزید کچھ مقررین باقی ہے، اور صدر اجلاس کا انتہائی پرمغز اور اہم ترین خطاب ہمیں اور آپ کو سننا ہے، اور ہم اور آپ اس بیان کو سننے کے لیے بے چین اور منتظر بھی ہیں. اختصار کے ساتھ میں صرف مجاہد آزادی، اس بطل حریت اور اس کاروان حریت اور کاروان آزادی کے ایک اہم ترین اور نمایاں شخصیت، جو 1857 کی تاریخ سے جن کا ربط اور تعلق ہے، حضرت علامہ مولانا مفتی کفایت علی کافی رحمت اللہ تعالی علیہ. یوں تو مجاہدین آزادی کے اتنے ڈھیر سارے نام لیے گئے ہیں، ان ناموں کو یاد رکھنا خاصا مشکل ہوتا ہے. ویسے علماء کرام اس زمانے میں بھی لاکھوں لاکھوں کی تعداد میں رہیں، جن کی بڑی بڑی خدمات رہی ہیں، لیکن آزادی کی تحریک سے جنہوں نے اپنے آپ کو خصوصیت کے ساتھ وابستہ کیا، اور آزادی کی جنگ میں جنہوں نے حصہ لیا، وہ امر ہو گئے، ان کا نام باقی ہو گیا. اور یہ آزادی کی جنگ محض ایک زمینی فتح حاصل کرنے کی جنگ نہیں تھی. اس آزادی کی جنگ میں حصہ لینا، یہ
अल्लाह तबारक व ताला की रजा और खुशनुदी इस मुल्क के हिंदुस्तान को आज़ाद अंग्रेज़ों के जुल्म तशद्दुद से आज़ाद करवाने के लिए इस जंग में हिस्सा लेना अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खुशनुदी का बाइस बनने वाला। उलमा का फतवा डेट मीन्स कुरान का हुक्म, हदीस का हुक्म, और उसी तकद्दस और एहतराम के साथ, उसी दीनी जज्बे की बेदारी के साथ मुसलमानों ने उस फतवे को उतनी संजीदगी के साथ कबूल किया, माना, तस्लीम किया। उनके अंदर दीनी हमीयत बाकी थी उस वक्त के मुसलमानों के अंदर, तभी तो एक ये आज़ादी की जंग की रूह सारे हिंदुस्तान में बड़ी तेज़ी के साथ फैली, वो उलमाए किराम के फतावे की शक्ल में। कुरान और हदीस का हुक्म उन्होंने जो फतवे की शक्ल में दिया, सादिर किया, उसको इशाअत किया और फैलाया मुसलमानों के दरमियान। हज़रते गिरामी, इस जंग आज़ादी में हिस्सा लेना, जैसे मैंने बताया, अल्लाह की खुशनुदी और रसूल पाक की खुशनुदी का बाइस था। हज़रत अल्लामा मौलाना मुफ्ती किफ़ायत अली काफ़ी रहमतुल्लाही ताला अलैह उस वक्त अंग्रेज़ों से मुरादाबाद को, उसके नवाही इलाकों को, क्योंकि बड़े कमांडर का मकाम हासिल कर कर एक बड़े नवाब जो उस वक्त के बड़े कमांडर थे, उनकी फ़ौज में शामिल होकर सिपे सालारी का मकाम हासिल कर कर जहद मुसलसल और अपनी मुजाहिदाना सलाहियतों के साथ वक्त के बड़े अल्लामा और बड़े मुफ्ती आज़म हैं, आशिक रसूल है, उन्होंने हिस्सा लिया और जहद मुसलसल से मुरादाबाद को फिर से वापस अंग्रेज़ों से हासिल कर लिया। इस्लामी हुकूमत कायम हुई, आपको सदर शरिया का लकब दिया गया, वो मनसब पर फाइज हुए उस अहम तरीन मनसब पर, और एक अरसे दराज तक ये हुकूमत इस्लामी और मुसलमानों की हुकूमत कायम रही, अदल व इंसाफ का बोलबाला रहा। लेकिन एक कदीम तारीख के जो हिस्सा रहा है अंदरूनी बगावतें, जिसकी बिना पर मुखबिरों की मुखबिरियाँ, जिसकी बिना पर वापस फिर से अंग्रेज़ हावी हुए और फिर मुरादाबाद और इसके अतराफ व अतनाफ के इलाके वापस फिर से मुसलमानों से छीन लिए गए। हजरत गिरामी, हजरत मुफ्ती अल्लामा मौलाना किफ़ायत अली काफ़ी रहमतुल्लाही ताला अलैह कैद कर लिए गए, क्योंकि उन्हीं की नुमायां कोशिशों से अंग्रेज़ों को बड़ी हजीमत उठानी पड़ी थी। कि आपने जब अंग्रेज़ों को यहाँ से भगाया तो किले पर चढ़कर आपने मुलाहजा फरमाया कि अंग्रेज़ भाग रहे हैं, उस इलाके को खाली कर कर छोड़ कर, तो आपने रब तबारक व ताला की बारगाह में सजदे शुक्र बजा लाया, अल्लाह की बारगाह में सजदे रेज हुए और शुक्राने का सजदा बजा लाया। बहरकैफ, फिर वापस अंग्रेज़ जब हावी हुए, गिरफ्तार कर लिए गए। हजरत मौलाना किफ़ायत अली काफ़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह को बड़ी सख्त तरीन अजियतें दी गई और आप पर कोड़ों की और छड़ियों की बरसात की गई। आपका सारा जिस्म जख्मों से लहूलहान हो गया, लेकिन ज़ुबान पर हर्फ शिकवा ना आया। अंग्रेज़ तलमला गए कि किसी किस्म का हर्फ शिकवा ज़ुबान पर नहीं, चेहरे पर इत्मीनान और सुकून की कैफियत है। तो उसने इस्तरी मंगा कर गर्म तरीन इस्तरियों से आपके जिस्म को झुलसा दिया, चुरके देकर सारे जिस्म को जलाया, और फिर उसके बावजूद भी आपके जिस्म, आपके चेहरे पर इत्मीनान, सुकून और तमानीनत रही, और बेचैन और बेकरार होकर तलमला कर मिर्ची और मिर्च पाउडर और नमक मंगाकर आपके ज़ख्मों में मिर्च और नमक को भर दिया गया। अल्लाहु अकबर, इतनी कर्बनाक अजियतें और तकलीफ़ें दी गई। उम्र भी बुढ़ापे की मंजिल में दाखिल हो चुकी है। अंग्रेज़ इसी तरह से आपके साथ अजियतों का मामला करते रहे। आपको सूली पे चढ़ाना तय कर दिया गया, ऐलान भी हो गया, फैसला भी सुना दिया गया, लेकिन अंग्रेज़ इस गुमान में रहे कि इतनी सख्त तरीन अजियतें और तकलीफ़ें दी गईं, सारे जिस्म के ज़ख्मों में मिर्च और नमक भर दिया गया, ये सुबह तक इनको सूली पर चढ़ाए जाने से पहले इन्हें मौत वाक़ हो जाएगी, ये कहकर अंग्रेज़ वहाँ से चले गए। गुनूदगी की कैफियत तारी हुई। हजरत काफ़ी रहमतुल्लाहि ताला अलैह पर नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का दीदार हुआ, हुजूर का दीदार हुआ ख्वाब में, और पूछा, ए काफ़ी, किफ़ायत अली काफ़ी, क्या कब्र कर्ब में और बेचैनी और बेकरारी और दर्द महसूस करते हो? उन्होंने अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह,
आपके दीदार के बाद, आपका जलवा देखने के बाद, अब कोई कर्ब की, तकलीफ की, कोई मुसीबत की कोई कैफियत मेरे अंदर अब बाकी नहीं रही, और मजीद इत्मीनान हासिल हो गया। और फिर जब सुबह हुई, अंग्रेज इस ख्याल से कि बिल्कुल लाचार पड़े होंगे, भेजा अपने कारिंदों को के तख्ते दार पर सूली पर चढ़ाना है। मुरादाबाद की जेल के सामने सारे इंतजाम किए गए सूली पे चढ़ाने के लिए, कहा कि स्ट्रेचर पर डालकर उनको लाया जाए। वो गुमान में था कि ये कहीं वैसे पड़े हैं बेहोश, जख्मों से चूर, कर्ब और आह रात भर करते करते बेहोश हो गए होंगे। जब वो आए अंग्रेजों के कारिंदे, देखा तो खुद हजरत किफायत अली काफी अपने हाथों से अपने सर पर अमामा बांध रहे हैं, अपने आप को तैयार कर रहे हैं जामे शहादत नोश करने के लिए, शहादत का दुल्हा बनने के लिए। और फिर जब ये लोग लेकर चले, हजरत मौलाना काफी को कत्लगाह ले जाया जा रहा था, उस वक्त आप अपनी एक नात शरीफ पढ़ते हुए खरामा खरामा तशरीफ ले गए। अल्लाह अकबर, क्या कैफियत थी। फिर आका का दीदार रात में होने के बाद तो फिर अल्लाह अकबर, वह इश्क मुस्तफ़ा की जो सोजो गुदाज वाली कैफियत थी उसमें मजीद इजाफा हो गया। वो नात शरीफ के जो अल्लाह अकबर आखिरी नात थी, अपनी मक्तल की तरफ और अपने तख्तेदार की तरफ जाते हुए हजरत काफी ये नात के अशार गुनगुना रहे थे। कोई गुल बाकी रहेगा न चमन रह जाएगा, पर रसूलुल्लाह का दीन हसन रह जाएगा। हम सफीरों बाग में है कोई दम का चहचहा, बुलबुलें उड़ जाएंगी सूना चमन रह जाएगा। अतलसो कम ख्वाब की पोशाक पे नाजा न हो, इस तने बेजान पे खाकी कफन रह जाएगा। नामे शाहाने जहां मिट जाएंगे लेकिन यहां हश्र तक नामो निशाने पंजतन रह जाएगा। जो पढ़ेगा साहेब लौलाक के ऊपर दुरूद, आग से महफूज उसका तन बदन रह जाएगा। सब फना हो जाएंगे काफी व लेकिन हश्र तक नाते हजरत का जुबानों पर सुखन रह जाएगा। हजरत गिरामी, हजरत काफी ये नात के कलिमात कैसे वक्त तख्तेदार की तरफ बढ़ रहे हैं, कत्लगाह की तरफ ले जाया जा रहा है, सुकून और इत्मीनान में डूबे हुए हैं, ईमान और इश्क रसूल की दौलत से सरचार हैं, और इस मौत को जो वतन की आजादी के लिए लड़े हैं। अल्लाह अकबर, कितनी कामयाबी की कलीद थी ये। और इस सरजमीन से जो ताल्लुक खुद आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम को भी है, और जहां पर अंग्रेज मुसलसल रसूल पाक के नाइबीन पर जुल्म सितम के पहाड़ ढा रहे थे, आम मुसलमानों को निशाना नहीं बनाया जा रहा था, उलमा को निशाना बनाया जा रहा था, जिनके ताल्लुक से मेरे आका ने फरमाया था अल उलमा वरसतुल अंबिया, उलमा नबियों के वारिस हैं, नबी के वारिस जो हैं उन पर जुल्म तशद्दुद के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, सूलियों पर लटकाया जा रहा था, काला पानी की सजाएं दी जा रही थी, जिला वतनी की सजाएं दी जा रही थी, अल्लाहु अकबर, काली कोठियों में डालकर उन्हें कैदो बंद की सहूबतों में डाला जा रहा था। उलमा को सहूबतें, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के लिए तो सारी उम्मत अजीज है, अजीज उन अलैहि मानी तुम की शान अल्लाह ने अता फरमाई। ऐ ईमान वालो, तुम्हारा तकलीफों में पड़ना, मशक्कतों में घिरना मेरे नबी रहमत के लिए भी उनके लिए गिराबार है, उनके लिए भी नापसंद है। हुजूर पर कितना गिरा गुजर रहा था कि मुसलमानों पर और खसूसियत से उलमा पर यह तशद्दुद ढाए जा रहे हैं। तो ये जंग कितनी अजीम जंग हो गई कि इस जंग में हिस्सा लेने वालों को नबी करीम की खुशनुदी हासिल हो रही है। और फिर हिंदुस्तान की सरजमीन तो जमीन है जहां पर सबसे पहले नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का मुबारक नाम अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह का बुलंद हुआ है। अहादीस रिवायत है, बड़ी मोतबर रिवायत असनाद इस बड़ी सही उल इसनाद के साथ उलमा ने बयान की, रावी और रिवायतों को बयान किए बगैर मैं बयान कर रहा हूं। हजरत आदम अलैहि सलाम जो सबसे पहले रूए जमीन पर उतारे गए, हिंदुस्तान की सरजमीन थी, तबीयत में वहशत पैदा हुई, बेचैनी और बेकरारी की कैफियत, तो हजरत जिब्रील अमीन नाजिल हुए, रिवायत सहीहा में आता है उन्होंने आकर अजान कही है। सबसे पहली अजान अल्लाहु अकबर अल्लाहु अकबर की सदा बुलंद हुई तो वो मक्के की सरजमीन नहीं बल्कि हिंद की सरजमीन थी। फिर उसके बाद रिवायत में आता है कि दो मरतबा अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह जिब्रील अमीन ने कहा, हजरत आदम ने सुना, फिर उसके बाद अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह जिब्रील अमीन ने दो मरतबा ऐलान किया और कहा बा आवाज़ बुलंद,
हजरत आदम ने सुना हिंदुस्तान की सरजमीन थी वो। हजरत आदम को इत्मीनान हासिल हुआ नबी पाक के इस मुबारक को सुनने के बाद, तो सवाल किया कि मौला ये मोहम्मद कौन जात? तब अल्लाह ने फरमाया कि आदम ये आपकी औलाद में से आने वाले नबियों में सबसे आखिर नबी है। हजरत गिरामी, वो निस्बत हिंदुस्तान की सरजमीन को हासिल है, आका करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की खुशनूदी इस मुल्क को अंग्रेजों के जुल्म तशद्दुद से आजाद करवाने के लिए जंग में हिस्सा लेने वालों को जहां पर अल्लाह की खुशनूदी और नबी पाक की खुशनूदी के मुजदे सुनाए गए हैं। हजरत गिरामी, आज भी हिंदुस्तान हमारा अपना हिंदुस्तान, आजाद हिंदुस्तान, जमहूरी मुल्क आज भी कुछ ऐसी कैफियत और हालात से दो चार होने की तरफ बढ़ रहा है। इसके लिए भी बहुत हिकमत के साथ और अलाहदा हिकमतों के साथ में कुछ आज़ादी हासिल करने के लिए अलाहदा नौइयत की जंगों की ज़रूरत पड़ती है। ये जंगी तलवार की जंग की नौबत नहीं है, बंदूक और गोला बारूद की ज़रूरत नहीं है, वो हिकमतें सियासी बसीरत और हिकमतों से मालामाल शख्सियात आगे बढ़ना है, मुस्लिम क़ियादत की बागडोर संभालना है और मुसलमानों को मुत्तहिद और यकजा होकर, मुत्तफ़िक़ और मुत्तहिद होकर उस दूरंदेश सियासी क़ियादत को अपना कायद तस्लीम करे बग़ैर, जिस तरह से उस वक्त क़ियादत को जब तक इत्तेहाद नहीं हुआ मुसलमान मुत्तहिद होकर जंग नहीं लड़े और साथ ही साथ दीगर बरादराने वतन शामिल नहीं हुए, इस इत्तेहाद के नतीजे में ही अंग्रेज़ों से आज़ादी हासिल हुई, जालिमों और जाबिरों से आज़ादी हासिल हुई। तो आज भी जो आज़ादी जो छीनी जा रही है जमहूरियत के नाम पर, सेकुलरिज्म को के नाम पर, सेकुलर इस मुल्क को गोया दागदार किया जा रहा है। ज़रूरत इस बात की है कि हिकमत अमली तैयार हो। उसके लिए हम फिर से वापस जिस हिकमत अमली को बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब, मुसलमानों के अंदर शऊर जंग आज़ादी में मुसलमानों ने जो रोल अदा किया उसके शऊर की बेदारी के लिए जो सेमिनार भी मुकर्रर किया था, जलसे तो होते हैं, तकरीरें होती हैं, हवा में बातें रह जाती हैं, लेकिन सेमिनार में जो कुछ जो मजामीन पर बड़े बड़े मुफक्किरीन और स्कॉलर्स और उलमा और मुफ्तियान इकराम ने मजामीन लिखे हैं, वो तहरीरी शक्ल में वो हमारे हाथों में इंशाल्लाह आएगा। यानी जिस तरह से सौ बका और एक लिखा की बात मशहूर है, इंशाल्लाह वो बात भी आएगी। इन हिकमत अमलियों को हम सलाम पेश करते हैं। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी साहब नकीब मिल्लत को खराज अकीदत पेश करते हैं और उनका मिल्लत शुक्रिया भी अदा करती है। वमा अलैना इल्लल सलाम। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।